Dear students, in last video we have discussed about the area of segment. Today, last question of 15.2, question number 9. Question number 9 of 15.2. We are given a rectangle of length 10 cm and width 7 cm. From each vertex of rectangle के हर एक vertex से 3.5 cm radius के circle जो है वो draw किए. ये 3.5 इस तरह से 3.5 सेंटीमीटर रेडियस के सर्कल ड्रॉ कर दिए फ्रॉम ईच ऑफ द वर्टेक्स. देन फाइंड द एरिया ऑफ शेडेड लाइन. ये जो शेडेड एरिया जो है ये कैसे फाइंड करें. फर्स्ट कंप्लीट रेक्टेंगल जो है इसका एरिया फाइंड करें, फिर उसमें से ये फोर ब्लैंक स्पेस जो है वो माइनस कर दें, रिमेन एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन. नाउ एरिया ऑफ रेक्टेंगल लेंथ इनटू ब्रेथ. फर्स्ट area of rectangle ABCD is equal to length multiplied breadth is equal to 70 centimeter square. Now ये four sectors है. देखो circle complete draw करें ना, ये sector दिखता है आपको, इसमें ये sector show हो रहा है. And radius of the sector R is equal to 3.5 centimeter and angle of the sector, ये center पर angle, ये theta 90 degree, because ये vertex जो है किसका है, ये rectangle का, और rectangles के ये जो angle ABCD है is equal to 90 degree. Angle of the sector theta is equal to 90 degree. Now so area of four sectors is equal to, we know that area of sector is equal to pi r square theta by 360. Area of four sector 4 pi r square theta by 360. 4 से ये 90 टाइम कैंसिल हो जाएगा ना, 4 9 3 6 36 pi 22 by 7 r square 3.5 multiply 3.5 multiply theta 90 degree by 90 degree. 90 कैंसिल आउट, पॉइंट जो है वो एलिमिनेट करो, बाय क्या हो जाएगा 100. 5 से कैंसिल करो 7 टाइम, 5 से 20 टाइम, 7 कैंसिल आउट, 5 से 4 टाइम, 5 से 7 टाइम, 2 टाइम, 2 11. योर रिजल्ट इज 77 बाय 2 सेंटीमीटर स्क्वेयर. एरिया ऑफ फोर सेक्टर्स. Now, find the area of the shaded portion. जो shaded portion है उसका क्या होगा? Shaded portion जो है उसका area क्या होगा? Is equal to area of rectangle 70 minus 70 centimeter square minus area of four sectors. ये four blank part है जो है वो minus कर दो. 77 by 2. Clear? 2. Take calcium. 140 minus 77 by 2. 63 by 2 is equal to 31.5 centimeter square. Area of the shaded portion. हमने एक एग्जांपल दिया था ना, उसमें ट्राइंगल के वर्टेक्स से जो है वो स्क्वायर कट पीस कट किए थे, देन आपने इक्विलेटरल ट्राइंगल का एरिया फाइंड किया था और उसमें से थ्री सेक्टर माइनस किए थे. सेम ये रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल एरिया ऑफ रेक्टेंगल माइनस एरिया ऑफ फोर सेक्टर इज इक्वल टू एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन. नाउ एक्सरसाइज नंबर 15.3 क्वेश्चन नंबर 1. 15.2 जो है ये कंप्लीट हो चुकी है. 15.2 इसमें एरिया ऑफ सेक्टर एंड एरिया ऑफ सेगमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन थे. नाउ एक्सरसाइज नंबर 15.3 क्वेश्चन नंबर 1. 15.3 क्वेश्चन नंबर 1. वी आर गिवन ए स्क्वेयर गिवन और स्क्वायर के इनसाइड एक सर्कल है, इनर सर्कल है, ये सर्कल है इसके इनसाइड. क्लियर? स्क्वायर गिवन है, उसके इनर एक सर्कल गिवन है.
एंड साइड ऑफ स्क्वायर इज 14 सेंटीमीटर. साइड ऑफ स्क्वायर इज 14 सेंटीमीटर. नाउ फाइंड द सर्कमफेरेंस ऑफ इनर सर्कल. फाइंड द सर्कमफेरेंस ऑफ इनर सर्कल. फाइंड द सर्कमफेरेंस ऑफ इनर सर्कल. आपको इनर सर्कल जो है इसका सर्कमफेरेंस फाइंड करना है. इसका सर्कमफेरेंस कैसे फाइंड करें? You know that circumference of circle is equal to 2 pi r. 2 pi r. Radius of r. Radius r. ये diameter है ना. You know that side of the square is equal to diameter of the circle. Clear? Question number 1. Diameter of circle is equal to side of the square. Mean diameter of circle is equal to side of the square. Is equal to 14 centimeter. So radius of the circle. R is equal to 14 by 2 is equal to 7 centimeter. Now find the circumference of inner circle. Circumference of inner circle. Formula kya hoga? Circumference of circle is equal to 2 pi r. 2 pi 22 by 7 and r radius 7. Cancel out. Your result is 44 centimeter. 44 centimeter. Now question number 2 of 15.3. We are given the difference between the circumference and radius of the circle. Question number 2. Circumference 2 pi r and radius r. Inke between difference given. Circumference 2 pi r and radius r. इनके बिटवीन डिफरेंस जो है वो है 74. Now find the area of the circle. Area of circle. Clear है? Area of circle is equal to pi r square. But r radius आपके पास नहीं है ना? Then find the radius with the help of this difference. Take r as common, remain 2 pi minus 1 is equal to 74. R 2 pi 222 by 7 minus 1 is equal to 74. R 2 pi minus 1. Clear? 44 minus 1. रेडियस और सर्कमफेरेंस जो है उनका डिफरेंस गिवन है. ठीक है, टेक आर इज कॉमन, 2 पाई माइनस 1 इज इक्वल टू 74. डिफरेंस जो है वो 74 है. देन फाइंड द एरिया ऑफ द सर्कल. एरिया ऑफ द सर्कल आपको फाइंड करना है ना. एरिया ऑफ द सर्कल, उसके लिए रेडियस की रिक्वायरमेंट है 74. R multiply 37 by 7 is equal to 74. R is equal to 74 multiply 7 by 37. 2 times cancel out. Your radius is 14 centimeter. Now area of the circle pi r square. 2 times cancel. 28 multiply 22 is equal to 616 centimeter square. Now question number 3. Question number 3 of 15.3. We are given a circle. Center O. Radius. Clear? O and OB. R 3. R is equal to 3. Radius 3 centimeter and theta 90 degree. Find the area of the shaded portion. Clear है? देखो ये shaded portion जो है वो क्या है? Find the area of the shaded region.
ये शेयर्ड रीजन जो है वो क्या है, क्लियर है ना? ये कॉर्ड है और कॉर्ड जो पार्ट करती कट करती है, ठीक है, ये माइनर सेगमेंट और ये मेजर सेगमेंट, ये तो सेगमेंट है। नाउ रेडियस ऑफ द सेगमेंट, रेडियस आर, क्वेश्चन नंबर 3, रेडियस आर इज इक्वल टू 3 सेंटीमीटर, एन एंगल थीटा, एंड एंगल ऑफ द सेगमेंट थीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री। आपको क्या फाइंड करना है? एरिया ऑफ द शेडेड रीजन, एरिया ऑफ द शेडेड रीजन, आपका जो शेडेड रीजन जो है उसका एरिया फाइंड करना है। ये शेडेड रीजन जो है वो सेगमेंट है, इज इक्वल टू पाई आर स्क्वेयर थीटा बाय 360 माइनस आर स्क्वेयर बाय 2 साइन थीटा, पाई 22/7, पाई इज इक्वल टू 22/7 एंड आर रेडियस पाई 22/7 आर 3 मल्टीप्लाई 3 थीटा 90 डिग्री बाय 360 माइनस आर स्क्वेयर बाय 2 3 मल्टीप्लाई 3 बाय 2 साइन 90 इज इक्वल टू 1। मीन आपको फाइंड करना है क्या? एरिया ऑफ द सेगमेंट, एरिया ऑफ सेगमेंट कैंसिल आउट 9 से 4 टाइम 2 2 2 11 इज इक्वल टू 99/14 माइनस 9/2, टेक 14 एज एलसीएम, 9 - 63 इज इक्वल टू 36/14, मीन 36/14 18/7 इज इक्वल टू 2.57 सेंटीमीटर स्क्वेयर। एरिया ऑफ द शेडेड रीजन मीन एरिया ऑफ द सेगमेंट, एरिया ऑफ सेगमेंट। ये क्वेश्चन नंबर 3।